सब फीमेल है, आगे मेल है। इनके जो सिंग होते हैं 1 से 1.5 साल में अपने आप टूट जाते हैं, तो अगर के खुद से तोड़ देते हैं तो सिंग को ही एंटीलस कहा जाता है, फिर से नए सिंग निकल जाते हैं। और एक छोटा सा हिरन आपको रेड टाइप में हल्का नजर आएगा, बुध वर्किंग डेयर है जिसे हिंदी में काकर हिरन कहा जाता है। उनसे कोई खतरा महसूस होता है तो खुद से कितना आवाज निकालते हैं।